हम फॉर्म जाने के लिए तैयार हैं। कितना खूबसूरत ट्रैक्टर है। सब लोग ट्रैक्टर में बैठ जाएं। मैं भी आ रही हूँ मामा। क्या सब फॉर्म जाने के लिए तैयार हैं? चलो फॉर्म की तरफ। वाह! कितना मजा आ रहा है। ये लो थोड़ा सा मजा। देखो फॉर्म आ गया। कितना खूबसूरत फॉर्म है। आओ सब उतरो। वाह कितनी सब्जियां हैं। आओ सब्जियां इकट्ठी करें। ये टमाटर बहुत अच्छे हैं। ट्रेलर में रखो एहतियात से। मैं भी मदद कर रही हूँ। मुझे बहुत भूख लगी है। हम सबको खाना चाहिए। चलो आग जलाते हैं। मैं लकड़ियाँ ला रही हूँ। देखो आग जल गई। वाह! कितनी खूबसूरत है। ये सब्जियाँ मजेदार लग रही हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। कितना मजेदार है। बहुत लजीज है। अब चलो फल तोड़ते हैं। हाँ चले। फलों के बाग की तरफ चले। कितनी खूबसूरत रात है। ये सेब बहुत अच्छे हैं। मैं भी एक लूंगी। मामा, रूमी दीदी, देखो। क्या हुआ बेटा? मामा जल्दी आओ। एक बच्ची गाय। कहाँ है? दिखाओ। वो सब्जियों में फंसी है। चलो जल्दी इसे बचाते हैं। जल्दी चलो। हाँ आ रहे हैं। ओह, नहीं देखो मोह। परेशान ना हो, हम मदद करेंगे। आओ सब मिलकर। हम आजाद कर देंगे। हो गया, तुम आजाद हो। शुक्रिया, शुक्रिया। आओ मेरे साथ, हम तुम्हें महफूज जगह ले चलेंगे। बरा करम मेरी माँ ढूंढने में मदद करो। जरूर। हम वादा करते हैं। हम तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेंगे। सब ढूंढो अच्छी तरह। वुफ वुफ, मैं सूंघ रहा हूँ। वुफ वुफ वुफ। क्या मिला तुम्हें?